Dear students, last time we discussed direct product of two modules, and you know that while studying theory of modules, the ring is always a ring with identity. So let R be a ring with identity. When we say identity, we mean multiplicative identity. So let R be a ring with identity, and M1 and M2 be left R modules. Then we know what direct product of these two modules is. Let me recall that. Then the Cartesian product of M1 cross M2 of these two modules is also a left R module, and we have studied this structure quite in detail in our previous session. Then the Cartesian product M1 cross M2 is also a left R module. And you know that structure of this left R module is given by pointwise addition, and the scalar multiplication is also pointwise. So M1 cross M2 is also a left R module, and this particular left R module is equipped with two maps or morphisms, and is equipped with two morphisms or maps. Please recall that whenever we say map, it means morphism. If we say a map between two rings, then this is a ring homomorphism. If we say map between two groups, then this is group homomorphism. So this is map between two modules, so it has to be module homomorphism. So we have M1 cross M2 is equipped with two maps or two module homomorphisms. We call these projections, and these are M1 cross M2. This is P1, projection 1. This is P2, projection 2. Projection 2 is from M1 cross M2 to M2, and projection 1 is from M1 cross M2 to M1. So M1 cross M2 is equipped with two maps, P1 and P2, and these maps are called projections. And there is a condition on these projections, and that goes as follows, such that condition says that given any module homomorphism, from N to these two modules M2 and M1,
infection, given any module homomorphism from a module N to module M2 and from module N to module M2, let's call these module homomorphisms F1 and F2. So if such two module homomorphisms exist, then there exists a unique module homomorphism from N to M1 cross M2, and let's call this module homomorphism psi, such that projection 1 composed with psi is equal to F1, and projection 2 composed with psi is equal to F2. Looking on this condition in this form seems slightly difficult, but if we draw the diagram, then it becomes quite easy. So what we mean is that we have module M1 cross M2, the structure you know very well. We have two projections, M1 from M1 cross M2 to M2, this is projection 2, and from M1 cross M2 to M1, this is first projection P1. So condition says that if there is some module N which is equipped with module homomorphisms from N to M2, let's say this is F2, and module homomorphism from N to M1, let's say this is F1, then there exists a unique module homomorphism from N to M1 cross M2, let's call it psi, such that this particular diagram commutes. So to say that this diagram commutes means that when we compose psi with P1, we should obtain F1. So psi composed with P1, P1 composed with psi is equal to F1, and P2 composed with psi, you know that when you write composition, you will write it as P1 composed with psi is F1, and P2 composed with psi is equal to F2. So these two conditions means that this particular diagram commutes. With this structure, M1 cross M2 is called direct product. Direct product of left R modules M1 and M2. So this is what direct product is. फिर हमने इसी चीज़ को जनरलाइज भी किया था कि यहाँ तो हमने सिर्फ दो लेफ्ट आर मॉड्यूल्स M1 और M2 लिए हैं, और M1 M2 पर ये बात करने के बाद फाइनाइट मैनी लेफ्ट आर मॉड्यूल्स के लिए भी यही कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। जनरलाइजेशन के माने ये है कि अगर हमें लेफ्ट आर मॉड्यूल्स की तादाद जो है ना उस पर कोई रेस्ट्रिक्शन ना हो, वो फाइनाइट मैनी भी हो सकते हैं और वो इन्फिनिट मैनी भी हो सकते हैं। सो वी विल take a family of left R modules. So generalization is like this.
let R be a commutative ring. Let R be a ring with identity. So let R be a ring with identity. And अब हम एक फैमिली ऑफ लेफ्ट और मॉड्यूल्स ले लेते हैं एम आई सच दैट आई बिलोंग टू आई बी अ फैमिली ऑफ लेफ्ट और मॉड्यूल्स देन the Cartesian product इसे हम यूं लिखते हैं pi product I belongs to I of mi ये इन तमाम मॉड्यूल्स का कार्टेशियन प्रोडक्ट इज आल्सो अ लेफ्ट आर मॉड्यूल और ऑपरेशन वही होंगे कंपोनेंट वाइज इज आल्सो अ लेफ्ट आर मॉड्यूल एंड इज इक्विप्ड विद projections यानी कि ये जो प्रोडक्ट है इन तमाम मॉड्यूल्स एम आई का इस प्रोडक्ट से हर मॉड्यूल एम आई पर आपको प्रोजेक्शन मिलेगी यू कैन ईजिली सी दैट इसे हम पी आई लिख देते हैं इक्विप्ड विद प्रोजेक्शंस सच दैट given any module homomorphisms कि आपको अगर कुछ module homomorphism दे दिए जाएं किसी एक module से किसी एक module n से इन तमाम modules m i हर मॉड्यूल एम आई पर अगर आपको मॉड्यूल्स होमोमॉर्फिज्म दे दिए जाएं तो देन देयर एग्जिस्ट अ यूनिक मैप एन से लेकर इस प्रोडक्ट तक इसे हम साई कह लेते हैं सच दैट अब देखिए इस चीज की डायग्राम से बेहतर समझ आपको आएगी कि हमारे पास एम आई जो है वो लेफ्ट आर मॉड्यूल्स थे तो हमने इन तमाम लेफ्ट आर मॉड्यूल्स का कार्टेशियन प्रोडक्ट ले लिया और हम जानते हैं कि इस कार्टेशियन प्रोडक्ट पर मॉड्यूल स्ट्रक्चर डिफाइन किया जा सकता है कंपोनेंट वाइज एंड अंडर दैट पर्टिकुलर स्ट्रक्चर दिस प्रोडक्ट बिकम्स लेफ्ट आर मॉड्यूल और इस प्रोडक्ट से हर मॉड्यूल पर आप को प्रोजेक्शन मिल जाती है जिसे हम हर एक के लिए हम पी आई कह लेते हैं इस तरह से कि अगर हमें कोई और लेफ्ट आर मॉड्यूल एन दे दिया जाए इस तरह से कि एन से हर एम आई पर आपको मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म मिल जाए एन आई से हर एम आई तक आपको मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म एफ आई मिल जाए तो फिर एन से लेकर इस प्रोडक्ट तक आपको एक यूनिक मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म साई मिलना चाहिए कि सच सच दैट दिस पर्टिकुलर डायग्राम commutes
दैट इज़ वो कंडीशन मैंने ऊपर नहीं लिखी, मैं यहाँ लिख देता हूँ। इसके माने ये है कि आप हर पी आई को साए के साथ कंपोज करें, सो दैट इज़ हर प्रोजेक्शन को आप कंपोज करें साए के साथ, तो रेलेवेंट मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म एफ आई जो अब आएगा फॉर ईच आई बिलोंगिंग टू आई। सो दिस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर डिफाइंस डायरेक्ट प्रोडक्ट ऑफ अ फैमिली ऑफ लेफ्ट आर मॉड्यूल्स। सो दिस इज डायरेक्ट प्रोडक्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर फैमिली ऑफ लेफ्ट आर मॉड्यूल्स। सो लेट मी कमेंट दैट this defines direct product, a family of modules तो जो बात हमने डिस्कस की है वो सिर्फ ये है कि अगर हमें दो मॉड्यूल्स की बजाय एक फैमिली ऑफ मॉड्यूल्स दे दिए जाएं तो भी हम डायरेक्ट प्रोडक्ट डिफाइन कर सकते हैं, एंड दिस वाज द डेफिनेशन। इसके बाद हमने एक और बात नोट की थी कि पहले मैं लिख दूँ, कंसेप्ट था डायरेक्ट सम ऑफ टू मॉड्यूल्स इन फैक्ट या फाइनाइट मैनी, सो डायरेक्ट सम। तो मैं स्ट्रक्चर एक्सप्लेन कर देता हूँ कि लेट आर बी अ रिंग विद आइडेंटिटी एंड एम वन एंड एम टू be left or modules, आप consider करें आप इन दोनों left or modules m1 और m2 का cartesian product consider कर लें, which is also left or module। ये हम जानते हैं इसका मॉड्यूल स्ट्रक्चर जो है वो कंपोनेंट वाइज ऑपरेशन से मिलता है, तो विच इज़ आल्सो लेफ्ट आर मॉड्यूल। अब जी अब हम इस लेफ्ट आर मॉड्यूल एम वन क्रॉस एम टू से मुतल्लिक दो बहुत स्पेशल मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म डिस्कस करेंगे, एम वन क्रॉस एम टू is equipped with इससे पहले भी हमने M1 क्रॉस M2 से रिलेटेड दो मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म डिस्कस किए थे जिनको हमने प्रोजेक्शंस कहा था, वो मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म जो है वो M1 क्रॉस M2 से M1 और M2 तक जाते थे। अब जो हम डिस्कस करने लगे हैं वो भी दो मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म्स हैं लेकिन वो M1 क्रॉस M2 से M1 और M2 की तरफ नहीं बल्कि M1 M M1 से M1 क्रॉस M2 और M2 से लेकर M1 क्रॉस M2 तक आएंगे, यानी जो प्रोजेक्शंस थी उनकी डोमेन M1 क्रॉस M2 मॉड्यूल था और को डोमेन M1 और M2 थी। जो मॉर्फिज्म अब हम डिस्कस करने लगे हैं उनकी डोमेन M1 और M2 होगी और को डोमेन M1 क्रॉस M2 होगी। सो M1 क्रॉस M2 इज इक्विप्ड विद मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म
मैं दोनों इकट्ठे लिख देता हूँ, M1 क्रॉस M2, और ये है M1 और ये है M2। अब जो मॉर्फिज़म्स हैं वो M1 से ये डोमेन है उस मॉर्फिज़म की और ये कोडोमेन है, और M2 से लेकर M1 क्रॉस M2 तक आएंगे, इन मॉर्फिज़म्स को हम μ1 μ2 कह लेते हैं। इससे पहले हमने P1 P2 कहा था, सो लेट्स कॉल दीज मॉर्फिज़म्स एज μ1 μ2। सो M1 क्रॉस M2 इज इक्विप्ड विद मॉड्यूल होमोमॉर्फिज़म्स μ1 μ2 डिफाइंड गिवन एज, और बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन है कि अगर आपको M1 का कोई एलिमेंट X1 दे दिया जाए तो इस X1 पर जब आप μ1 को अप्लाई करेंगे तो M1 क्रॉस M2 का X1 0 ये ऑर्डर पिन मिलेगा, एंड जब आप μ2 को M2 के एलिमेंट X2 पे अप्लाई करेंगे तो आपको M1 क्रॉस M2 का 0 X2 ये ऑर्डर पेयर मिलेगा। सच दैट गिवन एनी मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म फ्रॉम सम मॉड्यूल n और M1 से लेकर n की तरफ, और इसी तरह से M2 से लेकर n की तरफ, अगर आपको ये दो मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म F1 F2 दे दिए जाएं, अब ये उसी तरह का स्ट्रक्चर है, ये μ1 μ2 भी यूं आ रहे थे, ये भी इसी तरह से आएंगे, देन देयर एग्जिस्ट अ यूनिक मैप फ्रॉम M1 क्रॉस M2 टू N, इसे हम F कह लेते हैं, उसे हमने वहाँ साई कहा था, सो इसे हम F कह लेते हैं, यूनिक मैप M1 क्रॉस M2 टू N सच दैट कि अगर आप F को μ1 के साथ कंपोज करें तो जो आप F1 आएगा, और अगर आप F को μ2 के साथ कंपोज करें तो जो आप F2 आएगा। तो ये बात ज़्यादा बेहतर समझ आएगी अगर आप डायग्राम ड्रा कर लें। तो ये बात जो है ये डायग्राम से ज़्यादा बेहतर समझ आएगी। दिस इज़ व्हाट वी मीन, दिस व्हाट वी आर सेइंग दैट कि M1 और M2 का ये कार्टेशियन प्रोडक्ट है जो कि हम जानते हैं कि एक मॉड्यूल है, और M1 से लेकर यहाँ तक हमारे पास μ1 मैप है, और M2 से लेकर यहाँ तक हमारे पास μ2 मैप है। इसकी डेफिनेशन जो है ना वो हमने ऊपर डिस्कस कर ली है, और फिर ये है कि अगर हमें n एक मॉड्यूल दे दिया जाए इस तरह से कि M1 से लेकर n तक और M2 से लेकर n तक आपको मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म F1 और F2 दे दिए जाएं, तो हमें एक यूनिक मैप मिलना चाहिए M1 क्रॉस M2 से लेकर N तक
जिसे हमने एफ कहा है. तो दिस व्हाट वी मीन दैट दिस पर्टिकुलर डायग्राम कम्यूट्स. कम्यूट करने के माने ये हैं कि अगर हम कंपोज करें एफ को म्यू वन के साथ तो रिज़ल्ट एफ वन के बराबर आना चाहिए. दैट इज़ एफ कंपोज विद म्यू वन इज इक्वल टू एफ वन एंड एफ कंपोज विद म्यू टू इज इक्वल टू एफ टू. सो दिस इज व्हाट वी मीन बाय दिस पर्टिकुलर डायग्राम टू कम्यूट. लास्ट टाइम हमने इसको डिस्कस किया था लेकिन हमने प्रूफ मुकम्मल नहीं किया था, तो हम इसे मुकम्मल प्रूफ की शक्ल में फिर लिख लेते हैं. आप समझिए कि ऊपर मैंने प्रोपोजिशन लिखी है, नाउ वी आर गोइंग टू प्रूव इट. तो प्रूफ के लिए हम जो करना है कि वी हैव टू डिफाइन अ मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म फ्रॉम एम वन क्रॉस एम टू टू एन. हमें ये मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म जो है वो हमें डिफाइन करना है. सो लेट्स डिफाइन दैट. वी डिफाइन फॉर एनी कोई भी हम x1 x2 एलिमेंट्स ले लेते हैं m1 क्रॉस हम कोई भी x1 x2 एलिमेंट ले लेते हैं m1 क्रॉस m2 का और इस पर f का इफ़ेक्ट जो है ना हम यूँ डिफाइन करते हैं कि इफ़ेक्ट ऑफ f ऑन x1 x2 इज इक्वल टू. आप नोट कीजिए कि x1 जो है वो m1 का एलिमेंट है और f1 जो है वो m1 से लेकर n तक मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म है. तो आप इस x1 पर आप ये f1 अप्लाई कर सकते हैं तो ये आ जाएगा फिर f1 x1 और x2 नोट कीजिए कि ये m2 का एलिमेंट है, इस पर आप f2 अप्लाई कर सकते हैं तो ये आ जाएगा f2 x2. अब ये दोनों एलिमेंट्स f1 x1 और f2 x2 n के एलिमेंट्स हैं और आप इनको फिर n में ऐड कर सकते हैं बिकॉज n इज़ बेसिकली अबिलियन ग्रुप अंडर एडिशन. तो आप इनको ऐड कर दीजिए. सो दिस इज़ आवर डेफिनेशन ऑफ f. सो हैविंग सेड दैट वी शुड वेरीफाई दैट दिस पर्टिकुलर f इज़ मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म एंड यू कैन डू इट बाय योरसेल्फ वेरी इजीली. सो इट कैन बी वेरीफाइड दैट ये डिपेंड करेगा कि f1 f2 जो हैं वो मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म हैं. सो इट कैन बी वेरीफाइड दैट f इज मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म. सो यू कैन डू इट बाय योरसेल्फ मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म. इसमें सारी चीज़ें की जाएं तो चीज़ें इतनी ज़्यादा हो जाती हैं कि पता नहीं चलता इंसान क्या कर रहा है. चूँकि बहुत आसानी से प्रूव किया जा सकता है सो यू कैन डू इट ऑन योर ओन. हाँ ये अलबत्ता हम प्रूव कर देते हैं कि एफ सर्कल म्यू वन जो है ये एफ वन के बराबर है वो सिमिलरली ये भी हो जाएगा सर. तो नाउ ये हमें वेरीफाई करनी है दोनों कंडीशंस. नाउ एफ सर्कल म्यू वन आप एफ सर्कल म्यू वन का इफेक्ट आप देख लीजिए. एफ सर्कल म्यू वन इसकी डोमेन एम वन बनती है ये. तो एफ सर्कल म्यू वन का इफेक्ट एक्स वन पर देखिए ये इफेक्ट आ जाएगा. आप म्यू वन को एक्स वन पर इफेक्ट करेंगे और फिर इस पर आप एफ का इफेक्ट लेंगे और आप जानते हैं कि म्यू वन का जो एक्स वन पर इफ़ेक्ट है वो है एक्स वन ज़ीरो. ये म्यू वन की डेफिनेशन है, आपने नोट की होगी शुरू में. एंड दिस इज़ इक्वल टू अब एफ़ की डेफिनेशन आप जानते हैं, हमने अभी भी लिखी है कि फर्स्ट कंपोनेंट पर आप एफ वन अप्लाई कर देंगे. सो दिस इज़ एफ वन एक्स वन और सेकेंड कॉम्पोनेंट पर आप एफ टू अप्लाई कर देंगे एफ टू ज़ीरो.
और F2 क्योंकि मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म है इसलिए जीरो का इमेज जीरो आएगा. सो दिस इज F1 X1 एंड देन प्लस जीरो एंड दिस इज इक्वल टू F1 X1 एंड दिस इज फॉर ऑल X1 बिलोंगिंग टू M1. लेट मी राइट इट. दिस इज फॉर ऑल X1 बिलोंगिंग टू M1. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू राइट. सो देखिए हमने प्रूव कर दिया कि F सर्कल μ1 का X1 पर इफेक्ट वही आता है जो F1 का X1 पर इफेक्ट आता है. तो देयरफॉर F सर्कल μ1 जो है ये F1 के बराबर है. एंड सिमिलरली वी कैन प्रूव दैट Similarly, we can prove that कि F circle μ2 जो है वो भी F2 के बराबर होगा. इसी तरह यही स्टेप्स होंगे. तो ये दोनों कंडीशन तो हमारी सेटिस्फाई हो जाती है. Now we have to establish uniqueness of this particular module homomorphism F. So for uniqueness, in order to prove uniqueness of F, हम यूँ करेंगे कि हम M1 क्रॉस M2 से लेकर N तक एक और मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म जी ले लेंगे इस तरह से कि ये कंडीशंस सेटिस्फाई हो. तो आप कह लीजिए कि इन ऑर्डर टू प्रूव यूनिकनेस ऑफ एफ लेट तो हम M1 क्रॉस M2 से लेकर एक और मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म ले लेते हैं कि लेट M1 क्रॉस M2 से लेकर N तक हम इसे जी कह लेते हैं. सो लेट दिस बी अ मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म सच दैट होमोमॉर्फिज्म सच दैट कि अगर आप जी को वही कंडीशन जो एफ के साथ सेटिस्फाई होती थी कि जी को अगर आप μ1 के साथ कंपोज करें तो जवाब जो है वो F1 आ जाए और अगर आप जी को μ2 के साथ कंपोज करें तो जवाब F2 आ जाए. इस बात को समझने के लिए मैं दोबारा डायग्राम बना देता हूँ. इस तरह से है कि M1 क्रॉस M2 ये हमारा मॉड्यूल है और M1 से लेकर ये मैप μ1 है और M2 से लेकर ये मैप μ2 है और हमें एक और मॉड्यूल N और इसके साथ दो मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म दिए गए हैं. एक तो M1 से लेकर N तक जिसे हमने F1 कहा हुआ है और एक M2 से लेकर N तक जिसे हमने F2 कहा हुआ है. तो हमने एक मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म F डिफाइन किया है M1 क्रॉस M2 से N तक ये F. हमने कंपोजिशन वाली कंडीशन इसकी जो है वो हमने वेरीफाई कर दी है और इसका मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म होना आपने खुद करना है. हम यूनिकनेस इस्टेब्लिश कर रहे हैं तो उसके लिए हम ये कह रहे हैं कि फ़र्ज़ करें कि हमें एक और मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म जी मिल जाए. अब देखिए ये है वो मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म मैंने ऊपर लिखा था M1 क्रॉस M2 से लेकर N तक मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म जी मिल जाए जिसकी μ1 के साथ कंपोजिशन देखिए ये जी सर्कल μ1 वो F1 हो और जी सर्कल μ2 जो है वो F2 हो. तो प्रूव हम ये करेंगे कि ये जी और एफ आपस में बराबर हैं.
So let this be a module homomorphism such that this is the case, and that is this particular diagram commutes. Prove हम ये करेंगे, we shall prove that हम ये करेंगे कि ये जो g है ये f के बराबर है. दिस इज़ व्हाट यूनिकनेस मीन, कि अगर कोई और भी ऐसा मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म होगा तो वो f के बराबर ही होगा, कोई और हो नहीं सकता. सो दिस इज़ व्हाट वी हैव टू इस्टेब्लिश. सो फॉर दिस पर्पस वी कंसीडर सो हमें एक दो स्टेप्स पहले करने पड़ेंगे इस चीज़ को इक्वल प्रूव करने के लिए. तो अब देखिए, अगर हम जी सर्कल म्यू वन को एक्स वन पर अप्लाई करें, देखिए जी सर्कल म्यू वन एफ वन के बराबर है, तो जी सर्कल म्यू वन को अगर हम एक्स वन पर अप्लाई करें तो जवाब जो है वो एफ वन एक्स वन आएगा. इसके माने ये होंगे कि g को अगर हम म्यू वन एक्स वन पर अप्लाई करें तो जवाब f1 x1 होगा. तो इसके माने फिर हुए कि अगर हम g को, अब म्यू वन एक्स वन का रिज़ल्ट आप जानते हैं कि ये x1 कॉमा ज़ीरो होता है, दिस आवर डेफिनेशन ऑफ म्यू वन, तो इसका रिज़ल्ट f1 x1 होगा. तो इसके माने फिर ये हुए कि g ऑफ x1 ज़ीरो का जो रिज़ल्ट है वो आ जाएगा f1 x1, और इसमें अगर प्लस आप ज़ीरो लिख देते हैं तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा. तो देयरफॉर g ऑफ x1 ज़ीरो जो है ये बराबर आ जाएगा f1 x1, और अगर आप इस ज़ीरो को एफ़ टू ज़ीरो लिख दें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एफ़ टू ज़ीरो का जवाब ज़ीरो ही होता है. लेकिन इससे हमें फ़ायदा ये हुआ कि हमने ये बात इस्टेब्लिश कर दी है कि जी का एक्स वन ज़ीरो पर जो इफ़ेक्ट है वो एफ का एक्स वन ज़ीरो पर इफ़ेक्ट के बराबर है. अब देखिए, एफ़ का एक्स वन ज़ीरो पर यही इफ़ेक्ट होगा, एफ़ वन एक्स वन प्लस एफ टू एक्स टू. तो जी का एक्स वन ज़ीरो पर इफ़ेक्ट वही है जो कि एफ का एक्स वन ज़ीरो पर इफ़ेक्ट है. और सिमिलरली वी कैन प्रूव दैट सिमिलरली we can prove that कि अगर हम g को 0x2 पे अप्लाई करें तो इसका जो आप भी वही होगा जो f का 0x2 पर आता है. सो ये दो रिजल्ट हम नोट कर लेते हैं. सो हैविंग डन दैट, देयरफॉर इन दोनों रिजल्ट्स को इसे आप वन कह लीजिए. और इसे आप टू कह लीजिए, हमें इनको यूज़ करने की जरूरत पेश आएगी. सो हैविंग डन दैट, नाउ अब हम जी का इफेक्ट एक्स वन एक्स टू पर देखते हैं. तो नाउ इफेक्ट ऑफ जी ऑन एक्स वन एक्स टू इज इक्वल टू इफेक्ट ऑफ जी x1 x2 को आप जानते हैं कि आप इन दो ऑर्डर पे इसके सम की शक्ल में लिख सकते हैं, x1 0 प्लस 0 x2, दिस इज व्हाट एडिशन इज. और g चूंकि मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म है सो दिस कैन बी रिटन एज g x1 0 प्लस g 0 x2. और g x1 0 जो है ना आपने प्रूव किया हुआ है एफ एक्स वन ज़ीरो,
this is F, X1 0, और G0 X2 को आपने प्रूव किया हुआ है F0 X2, this is from 1 and 2. So this is equal to F X1 0 plus F0 X2 and this is equal to, और F X1 0 का रिजल्ट आप जानते हैं होगा कि आप F1 को X1 पे अप्लाई करेंगे और F2 को 0 पे अप्लाई करेंगे, ये डेफिनेशन है. एंड देन प्लस F0 X2, आप F1 को 0 पे अप्लाई करेंगे और F2 को X2 पे अप्लाई करेंगे. एंड दिस इज इक्वल टू, अब ये F2 0 0 है, F1 0 0 है, ये आप ना भी लिखें तो ये आ जाएगा F1 X1 प्लस F2 X2. एंड दिस इज इक्वल टू, और ये आप नोट कर सकते हैं कि दिस डेफिनेशन ऑफ F X1 X2. तो हमने पे प्रूव कर दिया कि G का X1 X2 पर इफेक्ट वही होगा जो F का X1 X2 पर इफेक्ट है. तो देयरफॉर G इज इक्वल टू F, कि कोई और अगर ऐसा मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म एग्जिस्ट करता है जिसके लिए ये डायग्राम कम्यूट करे तो वो G जो है वो F के बराबर ही होगा. तो देयरफॉर F इज यूनिक. F is unique. तो ये नोट कीजिए कि ये जो अभी हमने कंस्ट्रक्शन डिस्कस की है M1 क्रॉस M2 इक्विप्ड विद टू मॉड्यूल होमोमॉर्फिजम्स कमिंग इनसाइड M1 क्रॉस M2, दिस इज कॉल्ड सम ऑफ M1 एंड M2, इनफैक्ट डायरेक्ट सम ऑफ. So let me note it. M1 cross M2 equipped with morphisms म्यू वन एंड म्यू टू, जो हमने ऊपर लिखे हैं म्यू वन एंड म्यू टू, इनको हम इंजेक्शंस कहते हैं, कॉल्ड इंजेक्शंस. कॉल्ड इंजेक्शंस. सो एम वन क्रॉस एम टू इक्विप्ड विद दीज मॉर्फिजम्स कॉल्ड इंजेक्शंस इज कॉल्ड, इसे हम डायरेक्ट सम कहते हैं, इज कॉल्ड डायरेक्ट सम ऑफ M1 and M2. And we write इसे हम यूं लिखते हैं M1 plus इस सर्कल डाल देते हैं M1 plus M2, direct sum of these two modules. तो ये बात मैं ज़रा आपको बता दूं कि ये जो direct product है और डायरेक्ट सम है, इनका जो अंडरलाइंग सेट है वो M1 और M2 मॉड्यूल्स का कार्टेशियन प्रोडक्ट ही होता है. सिर्फ ये है कि जब आप M1 और M2 के डायरेक्ट प्रोडक्ट की बात कर रहे होते हैं तो जो रिलेटेड मॉर्फिजम्स हैं वो प्रोजेक्शंस होती हैं M1 क्रॉस M2 से M1 और M2 की तरफ, और यूनिकनेस कंडीशन. और जब आप डायरेक्ट सम की बात कर रहे होते हैं तो उस वक्त भी अंडरलाइंग मॉड्यूल जो है वो M1 क्रॉस M2 या M1 और M2 का कार्टेशियन प्रोडक्ट ही होता है, लेकिन जो रिलेटेड मॉर्फिजम्स होते हैं वो इंजेक्शंस होते हैं, यानी कि M1 से लेकर M1 क्रॉस M2 तक और M2 से लेकर M1 क्रॉस M2 तक विद दैट पर्टिकुलर कंडीशन जो यूनिकनेस के साथ आती है. सो ट्राई टू अंडरस्टैंड दीज कंसेप्ट्स, what direct product and what direct sum of two modules is. और ये बात अच्छी तरह से ज़हन में रखिए कि direct sum के केस में भी और direct product के केस में भी
जो अंडरलाइंग मॉड्यूल है वो M1 और M2 मॉड्यूल्स का कार्टेशियन प्रोडक्ट ही होता है। फ़र्क जो है वो सिर्फ इससे पड़ता है कि जब आप प्रोजेक्शन ले रहे होते हैं तो वो आपका प्रोडक्ट होता है डायरेक्ट प्रोडक्ट, और जब आप इंजेक्शन ले रहे होते हैं तो वो आपका डायरेक्ट सम होता है। ये जो डायरेक्ट सम है ना, इसे को प्रोडक्ट भी कहते हैं। लेट मी नोट दैट, डायरेक्ट सम M1 प्लस M2 इज आल्सो कॉल्ड, इसे हम को प्रोडक्ट भी कहते हैं, इज आल्सो कॉल्ड को प्रोडक्ट। मैं आपके लिए एक असाइनमेंट मैं तैयार करता हूँ, इसके लिए आपको थोड़ी स्टडी करनी पड़ेगी, बल्कि काफ़ी स्टडी करनी पड़ेगी। ये आपको कंसेप्ट बड़ी आसानी से मिल जाएंगे, नेट पर मिल जाएंगे, किताबों में मिल जाएंगे, लेकिन बड़ी तवज्जो से आपने चीज़ों को समझना होगा। तो लेट्स हैव एन असाइनमेंट। अब ये असाइनमेंट ये है कि हमने दो मॉड्यूल्स का डायरेक्ट प्रोडक्ट डिस्कस किया था, फिर एक फैमिली ऑफ मॉड्यूल्स का डायरेक्ट प्रोडक्ट भी डिस्कस किया था। अब हमने दो मॉड्यूल्स का डायरेक्ट सम डिस्कस किया है। क्वेश्चन ये है कि क्या हम एक फैमिली ऑफ मॉड्यूल्स का भी डायरेक्ट सम हासिल कर सकते हैं या नहीं। यहाँ कुछ मसाइल हैं जो आपने आइडेंटिफाई करने हैं बाय योर ओन स्टडी। मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ चीज़ों को कि लेट आर बी अ रिंग विद आइडेंटिटी। आर बी अ रिंग विद आइडेंटिटी एंड लेट एम आई सच दैट आई बिलोंग टू आई बी अ फैमिली ऑफ लेफ्ट आर मॉड्यूल्स। ये दो नहीं या फाइनाइट मैनी नहीं, मे बी इन्फिनिट मैनी, बी अ फैमिली ऑफ लेफ्ट आर मॉड्यूल्स। So this is family of left R modules. Then we know that जहाँ तक इनके प्रोडक्ट तल्लुक है उसमें तो कोई मसला नहीं है कि अगर आप कार्टेशियन प्रोडक्ट ले लें, वी नो दैट कार्टेशियन प्रोडक्ट इसे हम यूं लिख लेते हैं, पहले भी हमने ऐसे लिखा था, I belonging to I, M I is also left or module. So this is left or module, and we also note that वी हैव किसी भी एम आई से लेकर इस प्रोडक्ट तक, प्रोडक्ट ओवर आई बिलोंगिंग टू आई एम आई तक आपको ये इंजेक्शन मिल जाते हैं, इन्हें आप म्यू आई कह लीजिए। वी हैव दीज मैप्स आर मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म्स defined as अब देख इस बात को बड़ी तवज्जो से आपको देखना होगा। सो दिस इज डिफाइंड एज म्यू आई को आप एम आई के किसी एलिमेंट एक्स आई पर इफेक्ट करें,
तो ये जो म्यू आई एक्स आई इसका एलिमेंट है, ये एक ऐसा इसका एलिमेंट होगा जिसमें आयत पोजीशन पर एक्स आई होगा और बाकी हर जगह पर ज़ीरो होंगे, डिफाइंड एज दिस विच इज एन एलिमेंट ऑफ दिस प्रोडक्ट हैविंग एक्स आई एट आयत प्लेस एंड ज़ीरोज एल्सवेयर, एंड ज़ीरोज एल्सवेयर. मैं इसे समझाने के लिए नोट लिख देता हूँ. बस ये कह रहा हूँ कि इस किस्म का होता है ना जिसमें ज़ीरो ज़ीरो सो ऑन अप टू, फिर यहाँ पर ये इस प्लेस का एक्स आया है और बाकी ये सारे ज़ीरो है. लेकिन ये चीज़ ऐसी होती नहीं है, मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ. ये सिर्फ इस तरीके आपके जहन में एक पिक्चर बन जाए, ऐसे लिखना मुनासिब नहीं होता. आपने सिर्फ इमेजिन करना है कि म्यू आई एक्स आई एक ऐसा है, जो भी आपसे कहना चाहें, जिसमें आईथ प्लेस पर एक्स आई होगा बार हर जगह पर ज़ीरो होगा. सो दिस इज व्हाट डेफिनेशन ऑफ म्यू आई इज. सो वी हैव दीज आर इन फैक्ट इंजेक्शंस. सो वी हैव दीज इंजेक्शंस दीज आर कॉल्ड इंजेक्शंस. अब देखिए मैं इस चीज़ को मैं एम्फसाइज करता हूँ हम क्या कहना चाहते हैं. इस तरह से है कि एम आई से लेकर इस कार्टेशियन प्रोडक्ट तक आपको हर एम आई से ये इंजेक्शंस मिलते हैं. जैसे हमने इससे पहले किया था कि अगर हमें कोई मॉड्यूल एन दे दिया जाए और एम आई से इस एन तक अगर आपको इसी तरह से मॉड्यूल होमोमॉर्फिज्म्स मिले जिन्हें हम एफ आई कह लेते हैं, एफ आई, तो क्या हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो कार्टेशियन प्रोडक्ट है यहाँ से लेके हमें यहाँ तक क्या कोई हमें ऐसा मैप मिल सकता है, हम इसे एफ कह लेते हैं, कि ये डायग्राम जो है ये कम्यूट करे. सो कैन वी फाइंड एफ जो यूनिक हो सच दैट कि ये डायग्राम कम्यूट करे, कि माने ये हैं कि एफ आई और म्यू आई की जो कंपोजिशन है वो एफ के बराबर हो. सो एफ सर्कल म्यू आई, एफ सर्कल म्यू आई, लेट मी राइट ऑन नेक्स्ट पेज. Such that F circle mu I, F circle mu I, such that F circle mu I is equal to F I for every I belonging to I. अब देखिए इस पर मैं ज़्यादा वक्त नहीं या मज़ीद लगाऊँगा, इसे आप खुद ज़रा इसे एक्सप्लोर कर लीजिए. इसमें मसला जो है ना इस एफ की एग्जिस्टेंस के साथ आता है, इस एफ की एग्जिस्टेंस के साथ. उसकी वजह से फिर हमें ये जो डेफिनेशन है कार्टेशियन प्रोडक्ट की, इसमें कुछ तब्दीली करनी पड़ती है. मैं हिंट्स देता हूँ.
First it is we have problem with F, and secondly to resolve this problem we modify ये जो है product I belong to I M I इसे हम फिर मॉडिफाई करते हैं और मॉडिफाई करने के बाद थिंग्स स्टार्ट वर्किंग वेल और फिर हम कहते हैं कि ये जो जो भी चीज़ हमारी नई बनती है दैट इज़ डायरेक्ट सम ऑफ फैमिली ऑफ मॉड्यूल्स। तो जो बात मैं नोट कर देना चाहता हूँ ये तो आपकी असाइनमेंट है यू हैव टू कंप्लीट दैट नोट्स ये कर लीजिए कि फॉर फाइनाइट मैनी लेफ्ट आर मॉड्यूल्स द डायरेक्ट प्रोडक्ट एंड डायरेक्ट सम हैव सेम अंडरलाइंग मॉड्यूल सो फॉर फाइनाइट मैनी आर मॉड्यूल्स द अंडरलाइंग The underlying module of direct product and direct sum. Is same एक डायरेक्ट प्रोडक्ट के अंडरलाइंग जो मॉड्यूल है वो भी कार्टेशियन प्रोडक्ट होगा और डायरेक्ट सम के अंडरलाइंग जो मॉड्यूल है वो भी कार्टेशियन प्रोडक्ट ये फ़र्क सिर्फ मॉर्फिज्म से बनता है द डिफरेंस The difference comes when we consider morphisms. Direct product के केस में जो morphisms हैं वो आप जानते हैं projections होते हैं और डायरेक्ट सम के केस में जो मॉर्फिजम्स हैं वो इंजेक्शंस होते हैं और यूनिकनेस कंडीशन वगैरह भी सेटिस्फाई एनीवे अंडरलाइंग मॉड्यूल इज द कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ गिवन फाइनाइट मैनी मॉड्यूल्स बट फॉर एन आर्बिट्रेरी फैमिली ऑफ family of modules these two concepts let me recall what are those concepts that is product direct product in fact and sum direct sum and sum direct sum so these two concepts are different तो अगर मॉड्यूल्स की तादाद जो है वो फाइनाइट मैनी ना हो इन्फिनिट मैनी हो तो फिर डायरेक्ट प्रोडक्ट और डायरेक्ट सम डिफरेंट कंसेप्ट्स हैं फाइनाइट मैनी के लिए ये एक जैसे हैं सो दिस वाज मोस्टली वी कुड डिस्कस अबाउट डायरेक्ट प्रोडक्ट एंड डायरेक्ट सम देयर आर मैनी थिंग्स अबाउट दिस कंसेप्ट बट फर्स्ट यू ट्राई टू अंडरस्टैंड वट वी हैव डन टूडे स्पेशली ये देखिए कि अगर मॉड्यूल्स की तादाद जो है वो इन्फिनिट मैनी हो तो डायरेक्ट सम के लिए हमें
कुछ मुश्किलात पेश आती हैं, आपने ये देखने को मुश्किलात क्या है और उन मुश्किलात को हल करने के लिए मैथमेटिशियन ने क्या एफर्ट्स किए हैं, देन आफ्टर दोज एफर्ट्स थिंग्स स्टार्ट वर्किंग क्वाइट वेल। आपको इस असाइनमेंट के लिए काफ़ी हिम्मत करनी पड़ेगी, नेट से तलाश कीजिए, बुक्स को देखिए। अब हम वापस आते हैं कुछ कंसेप्ट्स जो इससे पहले हमने डिस्कस किए थे। मॉड्यूल जनरेटेड बाय अ सबसेट ऑफ दैट पर्टिकुलर मॉड्यूल, और फिर कुछ चीज़ें हमने पहले डिस्कस की थी। सो लेट्स कम बैक टू दीज थिंग्स। लीन, आपको याद होगा आप वेक्टर स्पेसेस आप पढ़ते रहे हैं, वेक्टर स्पेसेस में आप लीनियर कम्बिनेशन बनाते रहे हैं, लीनियर कम्बिनेशन के हवाले से आप ऐसे वेक्टर जो लीनियरली इंडिपेंडेंट हैं, लीनियरली डिपेंडेंट हैं, ये कंडीशंस आप सेटिस्फाई करते रहे हैं, और फिर आप किसी भी वेक्टर स्पेस के बेसिस का जिक्र करते रहे। लेट मी रिकॉल फ्यू थिंग्स फ्रॉम वेक्टर स्पेसेस। वाइल स्टडिंग वेक्टर स्पेसेस, वी कंसीडर, आपको याद होगा वहाँ फील्ड हम लेते हैं, ये कैसी रहेंगी जिस जो कम्यूटेटिव भी हो उसके अंदर आइडेंटिटी भी हो और नॉन जीरो एलिमेंट्स के यूनिवर्सेस भी एग्जिस्ट करते हो। सो व्हाइल स्टडिंग वेक्टर स्पेसेस वी कंसीडर फील्ड, और फील्ड होने की वजह से चीज़ें बहुत आसान हो जाती हैं। तो व्हाइल स्टडिंग वेक्टर स्पेसेस वी कंसीडर फील्ड एंड टॉक अबाउट लीनियर कम्बिनेशन, इंडिपेंडेंट वेक्टर्स, इंडिपेंडेंट वेक्टर्स, देन डिपेंडेंट वेक्टर्स, एंड बेसिस ऑफ अ वेक्टर स्पेस, बेसिस ऑफ अ वेक्टर स्पेस। इसी किस्म की चीज़ें हम अब भी करेंगे। वेक्टर स्पेस आप जानते हैं कि इन पर्टिकुलर वेक्टर स्पेस भी मॉड्यूल ही होता है। वेक्टर स्पेस में जो अच्छी बात है वो ये है कि यू आर वर्किंग वेक्टर स्पेसेस ओवर अ फील्ड, एंड फील्ड आर वेरी नाइस थिंग्स टू वर्क विद। मॉड्यूल्स के केस में आप एक रिंग के साथ काम कर रहे होते हैं, और रिंग में आप जानते हैं कि मुमकिन है वो कम्यूटेटिव ना हो, उसके अंदर मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ना हो। आसानी के लिए हम एट फर्स्ट स्टेज हम रिंग को कम्यूटेटिव ले लिया करते हैं, लेकिन फिर भी इनवर्सेज मल्टीप्लिकेटिव इनवर्सेज उसके अंदर नहीं होते, तो चीज़ों को काफ़ी एहतियात से करना पड़ता है। सो लेट्स कम टू द कंसेप्ट वी आर गोइंग टू बिगिन विद। और इससे पहले हम ये डिस्कस भी कर चुके हैं कि लेट आर बी अ रिंग विद आइडेंटिटी एंड एम बी अ लेफ्ट आर मॉड्यूल। Let's write it as definition. Let R be a ring with identity and M be a left R module. आप m का एक सबसेट ले लीजिए, लेट x बी सबसेट ऑफ m। देन हमने ये बात इससे पहले भी डिस्कस की थी कि आप यूँ करें कि ये जो सबसेट s है, x है, इसके तमाम एलिमेंट्स की आप लीनियर कम्बिनेशन ले लीजिए रिंग r के एलिमेंट्स के साथ। ये ax जो है ये रिंग r का एलिमेंट है, इसे आप
एक्स के एक एलिमेंट, एक्स के एलिमेंट एक्स को रिंग आर के किसी एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई कर लीजिए, और मल्टीप्लाई करने के बाद इन तमाम को आपस में जमा कर दीजिए। ये समेशन आप लेंगे ओवर एक्स बिलोंगिंग टू एक्स, तो आपको इस किस्म की बहुत सारी एक्सप्रेशन मिल जाएंगी, सच दैट ए एक्स बिलोंग टू आर। और इस पर हमने एक कंडीशन लगाई थी कि ए एक्स जो है ना, ये इनमें से फाइनाइट मैनी जो है ना वो नॉन ज़ीरो होंगे। लिखते हम यूँ हैं कि वेयर आर, वेयर ऑल बट अ फाइनाइट मैनी, बट अ फाइनाइट मैनी ए एक्स आर ज़ीरो। कि ये जितने भी आप, ये जो भी एक्सप्रेशन आपके पास आ रही है, इसमें ए एक्स जो है इनमें फाइनाइट मैनी नॉन ज़ीरो होंगे, बाकी तमाम ज़ीरो होंगे। सो तो ये जो एक्सप्रेशंस हैं, इसे हम डिनोट हमने किया था इस सिंबल के साथ, एंड दिस इज़ अ मॉड्यूल कॉल्ड मॉड्यूल जनरेटेड बाय एक्स, देन दिस is this module, in fact this is some module of him, is a some module of him, called submodule generated by x. अब देखो, बात मैंने यहाँ से इसलिए शुरू की है कि ये बात इससे पहले हम डिफाइन कर चुके थे, लेकिन ये चीज़ें इतनी मुश्किल नहीं रहती अगर हम फाइनाइट केस को हम डिस्कस करें, थिंग्स बिकम वेरी सिंपल। मैं सिर्फ एक चीज़ सिर्फ मैं डिफाइन कर दूँ यहाँ पर कि इफ़ अगर x से जनरेट होने वाला जो सम मॉड्यूल है वो m ही के बराबर आ जाए, देन m इज कॉल्ड मॉड्यूल जनरेटेड बाय x, मॉड्यूल जनरेटेड बाय x। और फिर अगर x जो है एक फाइनाइट सेट हो, मतलब एक्स इस किस्म का हो, एक्स वन एक्स टू सो ऑन अप टू एक्स एन, देन इफ एक्स से जनरेट होने वाला मॉड्यूल अगर एम खुद ही हो, तो देन एम इज कॉल्ड finitely generated module, finitely generated module, क्योंकि finite many elements से generate होता है। तो ये चीज़ें मैंने लिखी हैं कि इससे पहले हमने इन बातों को डिस्कस किया था, तो मैंने इन चीज़ों को दोबारा मैंने लिख दिया है। लेकिन जो अब हम काम करने लगे हैं, अगर हम सिर्फ फाइनाइट केस पर कंसंट्रेट करें, तो ये चीज़ें फिर बहुत आसान हो जाती हैं। सो so let's discuss the finite case, things will be very simple now. So let R be a ring with identity,
let x is equal to x1, x2, so on up to xn be a finite subset of R module M.